السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. آج انشاءاللہ قرآن کریم کے 23 اور 24 پارے کی کچھ آیتوں کی تفسیر آپ کے سامنے انشاءاللہ کی جائے گی. یہ جو سورہ یاسین جس کی چند آیتیں آپ کے سامنے میں نے تلاوت کی ہیں یہ 22 پارے کے آخر سے شروع ہوتی ہے اور 23 پارے کے تقریباً پاؤ پارے تک یہ جاتی ہیں. سورہ یاسین قرآن کریم کی ایک مشہور سورت ہے. ویسے تو پورا قرآن ہی برکتوں والا ہے رحمتوں والا ہے لیکن اس سورت کو زیادہ ہائی لائٹ کیا گیا. اور یہ بات آپ اچھے طریقے سے نوٹ کر لیں کہ سورہ یاسین کے تعلق سے جتنی بھی روایتیں بیان کی جاتی ہیں جتنی بھی حدیثیں بیان کی جاتی ہیں ساری کی ساری روایتیں ضعیف ہیں. اس کی فضیلت میں سورہ یاسین کی فضیلت میں جتنی بھی حدیثیں جتنی بھی روایتیں بیان کی جاتی ہیں وہ ساری کی ساری روایتیں ضعیف ہیں. گھر میں پڑھو تو برکت، قبرستان میں پڑھو تو مردوں کی مغفرت، کسی کی روح نکل رہی ہو تو اس کے پاس میں بیٹھ کے پڑھو تو آسانی سے روح نکل جائے، مردوں کے پاس میں پڑھو، اس طریقے کی جتنی سورہ یاسین قرآن کا دل ہے، ہر چیز کا ایک دل ہوتا ہے، قرآن کا دل سورہ یاسین ہے، اس طریقے کی جتنی بھی روایتیں آپ سنیں کہیں پر بھی تو آپ سمجھ جائیے کہ یہ سب ضعیف روایتیں بیان کی جا رہی ہیں. سورہ یاسین کی فضیلت میں کوئی بھی صحیح حدیث سے ایک بھی حدیث ثابت نہیں ہے، ایک بھی فضیلت ثابت نہیں ہے. ہاں قرآن کی وہ سورت ہے جیسے پورے قرآن کی فضیلت ہے ایسے ہی سورہ یاسین کی بھی فضیلت ہے، لیکن الگ سے کوئی ایسی فضیلت ثابت نہیں ہے جو بیان کی جاتی ہے. اس بات کو نوٹ کر لیجئے آپ لوگ اچھے طریقے سے. آپ دیکھو یہ سورت جو ہے نا سورہ یاسین، اس کو مردوں کے پاس میں پڑھتے ہیں، کسی کی جان نکلنے والی ہو یا جان نکل چکی ہو میت کے پاس میں پڑھ رہے ہیں، مردوں کے پاس میں پڑھ رہے ہیں. اور آپ کو یہ جان کے حیرت ہوگی کہ یہ سورت جس کا نام سورہ یاسین ہے جس کو مردوں کے پاس میں پڑھتے ہیں، اسی سورت کے اندر، اس بات کو ذرا نوٹ کیجئے، یہ سورت جس سورت کو مردوں کے پاس میں پڑھتے ہیں اسی سورت کے اندر اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا کہ لینذر من کان حیا، یہ قرآن اس لیے نازل ہوا تاکہ آپ اس کے ذریعے زندوں کو ڈرائیں. جس سورت کو مردوں پہ پڑھا جاتا ہے اسی سورت کے اندر اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا کہ یہ قرآن زندوں کے لیے نازل کیا گیا. اب اس سے زیادہ رد اور کیا ہو سکتا ہے؟ اب پڑھا جائے تب تو پتا چلے نا. جس سورت کو مردوں پہ پڑھ رہے ہیں اسی سورت کے اندر، اللہ چاہتا تو کہیں پر بھی پورے قرآن میں بیان کر دیتا کہ یہ قرآن زندوں کے لیے ہے، لیکن اسی سورت میں بیان کیا تاکہ کبھی اس طریقے کی کوئی بدعت نکلے تو کم سے کم سورہ یاسین پڑھتے میں یا اس آیت پر بھی تو غور کر لو کہ ارے جس کو ہم پڑھ رہے ہیں اسی کے اندر ہی یہ لکھا ہوا ہے کہ تو زندوں کے لیے نازل کیا گیا. تو اسی سورت کے اندر ہی یہ آیت بھی ہے لینذر من کان حیا، تاکہ آپ ان لوگوں کو ڈرائیے جو زندہ ہیں. معلوم یہ ہوا کہ یہ قرآن زندوں کے لیے نازل کیا گیا ہے، میت اور مردوں کے لیے نہیں. اس سورت کے تعلق سے جتنی بھی باتیں بیان کی جاتی ہیں ساری ضعیف ہیں. شروع میں اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ یاسین والقرآن الحکیم، قرآن حکیم کی قسم، انک لمن المرسلین، اے نبی آپ بے شک رسول ہیں، ہم نے بھیجا آپ کو نبی بنا کر بھیجا، انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم، آپ سیدھے راستے پر ہیں، تنزیل العزیز الرحیم، اور یہ قرآن زبردست اور رحمت کرنے والے اللہ رب العالمین کی جانب سے نازل کیا گیا ہے. اور فرمایا لتنذر قوما ما انذر آباؤہم فہم غافلون، اس قرآن کے ذریعے سے آپ ان لوگوں کو ڈرائیے جن کے باپ دادوں کو نہیں ڈرایا گیا. لتنذر، آپ ایسی قوم کو ڈرائیں، ما انذر آباؤہم، جن کے باپ دادا ڈرائے نہیں گئے، فہم غافلون، اس لیے غافل ہیں، انہیں پتہ نہیں دین کیا ہے اسلام کیا ہے.
मुफसरीन लिखते हैं इस आयत की तफसीर करते हुए, तशरीह करते हुए, कि अरब के अंदर और ख़ास तौर से मक्का के आसपास और मक्का के अंदर 2000 साल से कोई नबी नहीं आया था। कितने साल से? 2000 साल से कोई नबी नहीं आया था। उन्हें पता ही नहीं कि नबी क्या होता है, उन्हें पता ही नहीं कि दीन क्या है, उन्हें पता ही नहीं कि शरीयत क्या है। 2000 साल से कोई नबी नहीं आया था। मक्का के आसपास आते थे हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम और इस तरीके से शुएब अलैहिस्सलाम, इस तरीके के नबी आए मक्का के आसपास में, आए अरब से कुछ, मक्का से कुछ दूरी पर भी आए, लेकिन उस बस्ती में और उस बस्ती के आसपास में कोई नबी 2000 साल से नहीं आया। तो कहा कि इनको पता ही नहीं है, इनके बाप दादा को भी नहीं मालूम, इसलिए आप ऐसी कौम को डराइए जिनके बाप दादों को भी नहीं पता कि दीन क्या है। और जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने डराना शुरू किया, हर कौम का एक ही मिजाज रहा। जब नबी ने दीन पहुंचाया, उन्होंने मुखालिफत शुरू कर दी। किसी भी बस्ती, किसी भी नबी और किसी भी जगह की आप बात ले लीजिए, सब जगह ऐसा ही हुआ है। जब भी डराने की कोशिश की, उन लोगों ने तकलीफें देना, मना करना, इनकार करना, ये तमाम चीज़ें शुरू कर दी। सूरह यासीन के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बयान फरमाया कि जब भी नबी इनके पास में आते हैं तो ये लोग क्या कहते हैं, इन्ना ततय्यरना बिकुम, कालू इन्ना ततय्यरना बिकुम, हम तुम्हें मनहूस समझते हैं। नबी से कहते थे ये नबी, इतना बरकत वाला शख्स, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इतना फजीलत वाला शख्स बनाया नबी को, उससे कौम के लोग क्या कहते थे जो मानते नहीं थे, हम तुम्हें मनहूस समझते हैं। कालू इन्ना ततय्यरना बिकुम, हम तुम्हें मनहूस समझते हैं। तो मनहूस हो, मनहूस समझते हैं आप किसको कहते हैं, बदबख्त को, जिसकी वजह से बरकतें खत्म हो जाएं, जिसकी वजह से परेशानियां आ जाएं, ऐसे आदमी को मनहूस कहा जाता है और उस चीज को नहूसत कहा जाता है। जिस घर से बरकतें खत्म हो जाती हैं ना, तो कहते हैं कि इस घर में नहूसत है। तो नबी से कहते थे कि हम तुम्हें मनहूस समझते हैं, जिसकी वजह, तुम्हारी वजह से हमें परेशानियां हो रही, तुम्हारी वजह से हमारे घर से बरकतें खत्म हो रही। कालू इन्ना ततय्यरना बिकुम, हम तो मैं मनहूस समझते हैं। आज भी बहुत से लोग वही ज़माने जाहिलियत का दौर और ज़माने जाहिलियत की चीज़ कि जो वो लोग कहा करते थे अपने नबियों से कि तुम मनहूस हो, तुम्हारी वजह से कौम के ऊपर अजाब आ रहे हैं, तुम्हारी वजह से कौम के ऊपर परेशानियाँ आ रही हैं, बदबख्तियाँ आ रही हैं, तो आज भी हम लोगों का, बहुत सारे मुसलमान ऐसे हैं जिनका ये अकीदा है। सवाल ये है कि इस्लाम में नहूसत का कोई तसव्वुर है कि नहीं, मतलब इस्लाम में कोई ऐसी चीज़ है कि जिसकी वजह से मनहूस हो या जिसकी वजह से नहूसत आती हो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस के अंदर इरशाद फरमाया कि अगर इस्लाम के अंदर नहूसत होती तो तीन चीज़ों में होती, यानी बदबख्ती और बेबरकती, तीन चीज़ों की वजह से आती, परेशानियाँ तीन चीज़ों की वजह से आती अगर होती तो, एक औरत की वजह से, एक घोड़े की वजह से, एक मकान की वजह से। अगर होती औरत की वजह से, इसलिए कि आपने शादी की, शादी करके औरत को लेके आए, बदजुबान निकली वो, नाफरमान निकली वो, तो घर आपका जन्नत बनेगा? नहीं बन सकता ना। तो औरत की वजह से घोड़ा आप लेके आए ताकि उस पर सवारी करें, आप अपने काम निकाल सकें, वो अड़ियल आ जाए, ऐसा आ जाए कि आपको अपने ऊपर सवार ना होने दे, तो वो आपके लिए फायदेमंद नहीं हुआ। मकान मान लीजिए आपने कहीं पर लिया, तंग हो गया, या उस मकान के आसपास के जो लोग मिले वो ऐसे मिले कि जो आपसे हमेशा लड़ते रहते हैं, आपको परेशान करते रहते हैं। तो प्यारे नबी ने फरमाया कि इस्लाम के अंदर अगर नहूसत होती और इस्लाम के अंदर नहूसत का कोई तसव्वुर होता तो इन तीन चीज़ों में होता। प्यारे नबी ने शर्त के साथ बयान फरमाया, लेकिन इनमें भी नहीं है। मालूम यह हुआ कि किसी दूसरे की वजह से कोई परेशानियां इस तरीके से नहीं आती हैं जो आज हम लोगों ने मामलात बना रखे हैं नहूसत वाले। बहुत सारे लोगों को देखो परेशानियों से बचने के लिए धागा बांध के घूमते हैं। ये क्या है? ये तसव्वुर है कि ये जब तक बांधेंगे परेशानी नहीं आएगी। धागा बांधे हुए, लाल पीले और अलग अलग कलर के धागे होते हैं, काला धागा, अलग अलग कलर के धागे हाथ में बांध के घूम रहे हैं। ये धागा परेशानियों से बचाएगा? हाथ में धागा बांध के घूम रहे हैं। बहुत सारे लोगों को आपने देखा होगा, ये सब नहूसत की शक्लें हैं। ये बहुत सारे लोगों को आपने देखा होगा कि
बिल्ली रास्ता काट जाती है तो निकलते नहीं है, बिल्ली अगर रास्ता काट गई तो निकलते नहीं है। क्या है ये? आप उसको मनहूस समझ रहे हैं बिल्ली को, कि अब अगर जाएंगे तो हमें परेशानी हो जाएगी। यही तो नहुसत है, और क्या नहुसत है? इसी तरीके से आपने देखा होगा, अगर किसी के घर पे, घर की छत पे रात के वक्त में उल्लू जो होता है ना, परिंदा उल्लू, अगर वो उल्लू बोल जाए किसी के घर की छत पे, तो समझते हैं कि अब इस घर वालों के ऊपर मुसीबत आने वाली। यही तो है नहुसत, और क्या है? इस्लाम में ऐसा कोई तसव्वुर नहीं। कोई आदमी काम कर रहा है, काम कर रहा है, उसको काम करते में छींक आ गई, बोले लो अब काम नहीं होगा। ये ख्यालात हैं कि नहीं मुसलमानों के? यही तो है, और क्या है? नहुसत। इस्लाम में कोई तसव्वुर नहीं इस चीज का। रात के वक्त में घर में झाड़ू मत लगाओ, क्यों? बरकत नाजिल नहीं होगी, बुरा होता है। क्या है ये? कौन सा अकीदा है? इस्लाम ने दिया ये अकीदा, आप क्या उम्मीद करते हैं ये इस्लाम का अकीदा है? घर की छत पे कौआ अगर बोल गया तो आज मेहमान आने वाले हैं, उल्लू बोल गया तो परेशानी आने वाली है, बिल्ली रास्ता काट गई तो काम खराब होने वाला है, काम करते में छींक आ गई तो काम सही से नहीं होगा, धागा हाथ में बांध लो तो बुराइयों से बच जाओगे, इसका नाम इस्लाम है? ये इस्लाम ने तसव्वुर दिया? ये सब वो पुराने जमाने की बातें हैं जो उस जमाने के अंदर, जाहिलियत के जमाने के अंदर लोग किया करते थे, आज भी लोग उसी के ऊपर जमे हुए। इसी चीज को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बयान फरमाया, कालू इन्ना ततय्यरना बिकुम, कि जब भी कोई नबी आता था तो कहते थे कि तुम मनहूस हो, तुम्हारी वजह से नहुसत आती है, तुम्हारी वजह से बेबरकती होती है, तुम्हारी वजह से बदबख्तियां आती हैं। यह अकीदा उनका बयान फरमाया। तो इस्लाम में ऐसा कोई तसव्वुर नहीं है, ना ये धागा आपको बचाएगा और ना वो बिल्ली जो आपसे आगे निकली है उसके रास्ता काटने से आपको कोई परेशानी आएगी। अब बताइए, आप जब अल्लाह का डर छोड़ दोगे, अल्लाह के ऊपर से ईमान और यकीन आपका जब खत्म हो जाएगा, अल्लाह का डर आपके दिल से निकल जाएगा, तो फिर आप उल्लू से भी डरोगे, कौओं से भी डरोगे, बिल्लियों से भी डरोगे, तो और क्या होगा? यही तो होगा, और आप डर रहे हैं, अब नहीं निकलेंगे, रास्ते से आगे नहीं जाएंगे। ये सब क्या है? ये सब जमाने जाहिलियत की चीजें। तो फरमाया कि जब भी उनके पास में नबी आते थे तो वो इसी तरीके से बातें करते थे। सूरह यासीन के शुरू में ये दो चीज़ें बताई गई कि नहुसत कोई चीज़ नहीं होती है, और दूसरी चीज़ ये सूरह यासीन जिसको आप मुर्दों पे पढ़ रहे हैं, उसी सूरह यासीन के अंदर लिखा हुआ है कि ये जिंदों के लिए नाजिल की गई है। और फिर इस सूरह यासीन के अंदर 23वें पारे में एक और बड़ी प्यारी चीज़ बयान फरमाई गई है, कहा सुबहानल्लज़ी खलक़ल अज़वाजा कुल्लहा, पाक है वो ज़ात जिसने हर चीज़ को जोड़ा जोड़ा बनाया, हर चीज का जोड़ा बनाया। आप देख लीजिए दुनिया के अंदर हर चीज का जोड़ा है, मर्द औरत का जोड़ा, जानवरों का जोड़ा, यहां तक कि आज की मेडिकल साइंस बताती है, आज की साइंस बताती है कि पेड़ों के अंदर भी जोड़ा होता है, दरख्तों के अंदर भी नर और मादा होते हैं। तो हर चीज का जोड़ा है, इसी तरीके से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस दुनिया का भी एक जोड़ा बनाया जिसको आखिरत कहते हैं, जिसको कयामत कहते हैं। सुबहानल्लज़ी खलक़ल अज़वाजा कुल्लहा, हर चीज़ का जोड़ा बनाया अल्लाह ताला ने। और एक बहुत अजीब बात बताऊं आपको, ये जो आयत अल्लाह रब्बुल आलमीन ने शुरू की है, सुबहानल्लज़ी, पाक है वो ज़ात जिसने हर चीज़ का जोड़ा बनाया, ये कहने की क्या ज़रूरत थी कि पाक है वो ज़ात जिसने हर चीज़ का जोड़ा बनाया? ये भी तो कहा जा सकता था कि ताकतवर है वो ज़ात जिसने हर चीज़ का जोड़ा बनाया, कुदरत वाली है वो ज़ात जिसने हर चीज़ का जोड़ा बनाया, ये भी तो कहा जा सकता था, लेकिन कहा गया कि पाक है वो जात जिसने हर चीज का जोड़ा बनाया। मतलब यह है कि उसने हर चीज का जोड़ा बनाया लेकिन वो पाक है, उसका कोई जोड़ा नहीं है। सुभान अल्लज़ी, पहले अपनी पाकी बयान फरमा दी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कि मेरा जोड़ा ना समझने लगना, मेरी जात पाक है, मैंने हर चीज का जोड़ा बनाया। सुभान अल्लज़ी खलक़ल अज़वाजा कुल्लहा, पाक है वो जात, क्या मतलब? यानी उसका कोई जोड़ा नहीं है। समझ में आ रहा है? सुबहान अल्लज़ी खलक़ल अज़वाजा कुल्लहा, यह है सुबहाना का लफ्ज पहले लाने की जरूरत है कि उसका जोड़ा ना समझ लेना, उसने हर चीज का जोड़ा बनाया, उसका कोई जोड़ा नहीं है। और आगे चल के अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसी सूरत के अंदर चांद और सूरज का जिक्र फरमाया, फरमाया वश्शम्सु तजरी लिमुस्तक़र्रिल लहा, सूरज को, सूरज अपने मेहवर पर, अपने ऑर्बिट पर
चल रहा है, अल्लाह ने जो उसके रास्ते मुकर्रर कर दिए उसी रास्ते पे वो सूरज चल रहा है। वश्शम्सु तजरी लिमुस्तकर्रिल्लहा, अल्लाह ने जो रास्ता बना दिया उसी रास्ते के ऊपर चल रहा है। रोजाना पूरब से निकलता है, पश्चिम में जाके डूब जाता है, मशरिक से निकलता है, मगरिब की तरफ चला जाता है। और उसके आगे चांद का जिक्र फरमाया, फरमाया वल कमरा कद्दरनाहु मनाजिल। सूरज का मामला तो यह है कि पूरब से निकला पश्चिम में चला गया, लेकिन चांद का मामला यह है कि यह पश्चिम से निकलता है। वल कमरा कद्दरनाहु मनाजिला, और हमने चांद को चांद की मंजिलें तय की हैं। इसकी अपनी मंजिल है, इसको कहां से कहां तक जाना है यह अल्लाह ने तय कर रखा है। आप देखें पहले दिन जब निकलता है पश्चिम से तो फरमाया अल्लाह रब्बुल आलमीन हत्ता आदकल अर्जुनिल कदीम, खजूर की पतली टहनी की तरह होता है जब वहां से निकलता है। दूसरे दिन थोड़ा सा और आगे से निकलेगा, जहां से निकला था उससे थोड़ा सा और आगे से, अभी ये पूरब की तरफ आएगा, हर दिन पूरब की तरफ आएगा, थोड़ा आगे बढ़ के निकलता है पूरब की तरफ से और मोटा होता जाता है। खजूर की पतली टहनी की तरह था, अब ये धीरे धीरे बड़ा होता जाता है, आगे बढ़ेगा मोटा होता जाएगा, यहां तक कि जब 7 दिन हो जाते हैं तो आप अपने सर पे यूं ऐसे देख सकते हैं, आपके सर पे आ जाएगा। और अभी पूरा नहीं हुआ, अभी आधा हुआ है, आधा हुआ होता है, पूरा नहीं होता। फिर ये और चलता है, रोजाना इसकी चाल, इसकी मंजिलें अल्लाह ने तय कर दी हैं, यहां तक कि जब 14 दिन पूरे होते हैं तो ये पूरब की तरफ पहुंच जाता है और पूरा हो जाता है। उसी चांद को क्या कहते हैं, चौदहवीं का चांद, चौदहवीं का चांद कहते हैं ना, हाँ वही चौदहवीं की, चौदहवीं रात का चांद जो होता है ना उसी को कहते हैं, वो चौदहवें दिन जो पूरब में मशरक में पहुंच जाता है, पूरा हो जाता है। और फिर उसके बाद जब अगला दिन आता है तो पूरब से पश्चिम की तरफ आने लगता है और फिर पतला होना शुरू हो जाता है, और धीरे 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 करके फिर उन्हीं 14 दिनों में पूरब से पश्चिम तक आ जाता है और छोटा होते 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 लास्ट में 1 दिन या 2 दिन गायब रहता है, और जब पहली तारीख होना होती है तो फटाक से फिर पश्चिम से निकल के आ जाता है। लेकिन कैसे, हत्ता आदकल अर्जुनिल कदीम, वही खजूर की पतली टहनी की तरह। यह अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सिस्टम बनाया चांद और सूरज का। फरमाया लशम्सु यंबगी लहा अन तुदरिकल कमर, सूरज के बस की बात नहीं है कि वो चांद के ऊपर गालिब आ जाए, जिसके जो मंजिल है वही निकलना है, जो टाइम मुकर्रर है वही उसी वक्त निकलना है। वला लैलु साबिकुन नहार, और रात की औकात नहीं है कि दिन के ऊपर गालिब आ जाए। वकुल्लुन फी फलकिन यसबहून, और हर चीज आसमान में या फलक में तैर रही है, चल रही है। पता ये चला कि सूरज भी घूम रहा है, चांद भी घूम रहा है, जमीन भी घूम रही है, बाकी जितने सैयारे हैं वो भी चल रहे हैं। कुल्लुन फी फलकिन यसबहून, हर चीज चल रही, ये कैसे चल रही है, ये क्या, इसका पूरा सिस्टम क्या है। अगर इसको आप बहुत ही आसान तरीके से समझना चाहें तो यूं समझ लीजिए कि जैसे ये एक समंदर है, ये एक समंदर है, समंदर के अंदर यूं गोल गोल रास्ते बने हुए हैं, सर्किल में एक सर्किल, उसके बाद दूसरा सर्किल, उसके बाद तीसरा सर्किल समंदर के अंदर। अब पहले वाले सर्किल पे एक सैयारा घूम रहा है, या यूं कह लो कि एक नाव घूम रही है, एक कश्ती घूम रही है, उसके बाद जो उससे थोड़ा बड़ा सर्किल है उसके ऊपर दूसरी नाव घूम रही है उसके इर्द गिर्द, ठीक है ना। उसके बाद एक और बड़ा सर्किल है तीसरा, उस पर कोई और नाव घूम रही है, उससे बड़ा और सर्किल है उस पर कोई और नाव घूम रही है। बस यूं समझ लो कि ये पूरी कायनात के अंदर ये सैयारे इसी तरीके से घूम रहे हैं कि एक अपने सर्किल के अंदर घूम रहा है, दूसरा वाला अपने सर्किल में घूम रहा है, इस तरीके से पूरी फजा के अंदर हर सैयारा अपनी अपनी सर्किल अपने अपने ऑर्बिट के अंदर घूम रहा है। कुल्लुन फी फलकिन यसबहून, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ये चांद और सूरज का निजाम बयान फरमाया। आज साइंस इससे बाहर नहीं निकल सकती, आप पूछो उससे वो भी यही बताएगी। और इसी सूरह यासीन के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने थोड़ा सा कयामत का भी मंजर बयान फरमाया है। फरमाया वनुफिका फिस सूरी फैजाहुम मिनल अजदास इला रब्बिहिम यंसिलून, जब सूर फूंक दिया जाएगा, फैजाहुम मिनल अजदास इला रब्बिहिम यंसिलून, तो लोग अपनी अपनी कब्रों से निकल आएंगे। जब ये अपने अपने कब्रों से निकलेंगे, कालू या वैलना मन बासना मिन मरकदिना, बाहर निकल के कहेंगे हाय हमारी बर्बादी, हमें अपनी ख्वाबगाहों से किसने जगा दिया, हमें हमारी कब्रों से किसने उठा दिया। या वैलना मन बासना मिन मरकदिना, हमें हमारी ख्वाबगाहों से किसने निकाला,
हमें हमारी कब्रों से किसने निकाल दिया। जब कयामत के मंजर को देखेंगे हाजा मा वादर रहमान वसदक अल-मुरसलून कहेंगे अरे यही तो वो कयामत है, यही तो वो मैदान महशर है जिसका रहमान ने हमसे वादा किया था और जिसके बारे में रसूलों ने आके हमको बताया था। अल्लाह रब्बुल आलमीन सबको जमा कर देगा। फैजा हम जमीउल लदैना मुहज़रून, अल्लाह फरमाता है कि हम सबको अपने सामने जमा कर देंगे। अब वहां हिसाब व किताब होगा। तो इसी सूरह यासीन के अंदर 23वें पारे के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि ये जो बंदे जो दुनिया के अंदर करते रहे वो वहां भी करेंगे। दुनिया में क्या किया है, झूठ बोले हैं, फ्रॉड किया है, धोखे दिए हैं, तो वहां अल्लाह के सामने भी यही सब करेंगे। झूठ बोलेंगे नहीं हमने तो ऐसा नहीं किया, हमने तो ऐसा नहीं किया। वो जो आयत आई थी ना 7वें पारे के अंदर वल्लाही रब्बिना मा कुन्ना मुशरिकीन, मुशरिक कहेगा अल्लाह तेरी कसम में हमने शिर्क नहीं किया। जो दुनिया में करते रहे वो वहां करेंगे, यहां झूठ बोलते थे वहां भी बोलेंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन इरशाद फरमाता है अलयौमा नख्तिमु अला अफवाहिहिम, जब ये झूठ बोलेंगे अपने गुनाहों का एतराफ नहीं करेंगे तो हम इनके मुंह के ऊपर मोहर लगा देंगे। अलयौमा नख्तिमु अला अफवाहिहिम, हम इनकी जबान पर हम इनके मुंह पे मोहर लगा देंगे। وَتُكَلِّمُنَا أَيْدِيهِمْ وَتَشْهَدُ أَرْجُلُهُمْ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ, जब जबान पे मोहर लग जाएगी तो ये हाथ गवाही देना शुरू कर देंगे, ये हाथ बोलना शुरू कर देंगे। हाथ बोलेंगे, पैर बोलेंगे, जिस्म के जिस हिस्से को भी अल्लाह रब्बुल आलमीन चाहेगा वो हिस्सा बोलेगा, लेकिन जबान खामोश हो जाएगी। जब ये गुनहगार लोग अपने हाथ पैरों को बोलते हुए देखेंगे तो कहेंगे قالوا لجلودهم لما شهدتم علينا, अरे तुम हमारे खिलाफ क्यों बोल रहे हो, हमारे खिलाफ गवाही क्यों दे रहे हो, हम ये जो झूठ बोल रहे थे वो भी तो तुम ही को बचाने के लिए झूठ बोल रहे थे। لما شهدتم علينا, आज तुम हमारे खिलाफ क्यों गवाही दे रहे हो। वो जवाब देंगे, हाथ पैर इंसान के जवाब देंगे अंतकनल्लाहुल्लज़ी अंतका कुल्ल शय, जिस अल्लाह ने तमाम चीजों को बोलने की ताकत दी है उसी अल्लाह ने आज मुझे भी बोलने की ताकत दी है। अल्लाह फरमाता है ये इंसान के हाथ पैर इसलिए बोलेंगे मा कुंतुम तस्ततिरूना समोकुम, ये हाथ उसके इसलिए बोल रहे हैं, ये कान उसके इसलिए बोल रहे हैं, ये आंखें उसकी इसलिए बोल रही हैं, क्योंकि जब वो गुनाह करता था तो वो ये समझता था कि मुझे तो कोई भी नहीं देख रहा है और ये मेरे हाथ पैर तो कुछ बोल ही नहीं सकते। आप सोच भी सकते हैं कि ये हाथ बोलने लगेगा, आप सोच सकते हैं कि आपके ये कान, आपकी ये आंखें, आपके ये पैर बोलने लगेंगे। तो इंसान गुनाह करते टाइम ये तो ख्याल भी अपने दिमाग में नहीं लाता। अल्लाह फरमाता है कि उस दिन ये सारी चीजें बोलेंगी। थोड़ा सा अजीब सा लगता है सुनकर के हाथ पैर कैसे बोलेंगे, जबान तो समझ में आता है कि अल्लाह ने जबान को बोलने की ताकत दी है। तो उसका जवाब दे दिया गया कि जिसने हर चीज को बोलने की ताकत दी है आज उसने हमें भी बोलने की ताकत दी। और फिर आप जिस्म को देख लीजिए, अपने इंसान के जिस्म को देखिए, जबान एक गोश्त का टुकड़ा है तो हाथ पैर भी तो जिस्म का ही हिस्सा है ना, ये भी तो गोश्त ही के टुकड़े हैं। तो जैसे जबान गोश्त का टुकड़ा होकर बोल सकती है तो हाथ पैर क्यों नहीं बोल सकते। अल्लाह रब्बुल आलमीन इनको कयामत के दिन ताकत दे देगा, ये बोलेंगे। आप उसको यूं समझ लीजिए, पहले ऑडियो कैसेट आती थी, टेप रिकॉर्डर आपने देखा होगा, जो लोग पुराने हैं वो जानते हैं अच्छे तरीके से। टेप रिकॉर्डर आता था तो उसमें एक कैसेट लगाते थे, वो कैसेट के अंदर एक पतली सी रील हुआ करती थी, है ना, वो इधर से चल रही है इधर की तरफ जा रही है और उसमें से आवाज निकलती थी, ऑडियो कैसेट जिसको बोलते थे। अभी तो वो आना बंद हो गई क्योंकि उसका टाइम वाइम सब खत्म, अब तो बहुत टेक्नोलॉजी तरक्की कर चुकी है। तो पहले वो आया करती थी ऑडियो कैसेट। आप जरा सोचो उस ऑडियो कैसेट में क्या होता था, डार्क ब्राउन कलर की, कत्थई कलर की एक रील होती थी, रील पतली सी, वो इधर से घूम के इधर जाती थी तो आवाज निकलती थी, इधर से घूम के फिर इधर जाती थी तो आवाज निकलती थी। आप सोचो इंसान ने इतनी तरक्की कर ली कि उस रील के अंदर से आवाज निकाल दी, उस रील के अंदर से आवाज निकाल दी। अब जरा अपना हाथ की खाल देखो, जरा ये जरा देखो, उसकी तरह नहीं लगती है, वही रील की तरह नहीं लगती है, देखो जरा लगती है ना,
तो अल्लाह यहां से नहीं निकाल सकता। हाँ, हम लोग ऑडियो कैसेट में से निकाल सकते हैं, रिकॉर्डिंग में से निकाल सकते हैं, उस रील के जरिए, ये भी तो उसी की तरह लगती है, तो यहां से नहीं निकल सकती। हाँ, तो अल्लाह के लिए कोई मुश्किल नहीं है। तो कयामत के दिन वो सब यही बोलेंगे, जिस अल्लाह ने सबको बोलने की ताकत दी है, उस अल्लाह ने आज मुझे भी बोलने की ताकत दी है। तो कयामत के दिन ये हाथ पैर इंसान की के खिलाफ गवाही देंगे। और सूरत के आखिर में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक और बहुत प्यारी चीज बयान फरमाई है, फरमाया वमा अल्लमनाहु शिअरा वमा यंबगीला। ए नबी, हमने आपको शायरी नहीं सिखाई, हमने आपको शायरी नहीं सिखाई, और शायरी आपके मुनासिब भी नहीं, आपके लायक नहीं है शायरी। शायरों का मामला तो आप जानते ही हो, अलम तरा अन्नहुम फी कुल्ले वादी यहीमून वन्नहुम यकूलूना माला यफलून, जो कहते हैं वो करते नहीं, और ऐसे बताते हैं कि जैसे अभी समंदर के सफर से लौट के आए। समंदर बताएंगे तो ऐसे बोलेंगे जैसे समंदर के सफर से अभी लौट के आए हैं। जब पहाड़ों का जिक्र अपने उसमें कलाम के अंदर करेंगे तो लगेगा जैसे बरसों इन्होंने पहाड़ों के ही बीच में गुजारा है, जबकि हजरत ने कभी पहाड़ नहीं देखे। मतलब कुछ भी बोलना शुरू कर देते, दिल्ली बम्बई चलता रहता उनका, वो जाए या ना जाए। फरमाया, और अजीब अजीब शेर होते हैं, फरमाया कि ये कभी इस वादी में भटकते हैं, कभी उस वादी में भटकते हैं, कभी इनकी शायरी में प्यारे नबी की नात आ जाती है, कभी अपने महबूब का तस्किरा आ जाता है, कभी गजल हो जाती है, कभी जमाने वालों के खिलाफ नज़म हो जाती है, कुछ भी चलता रहता है इनका। फरमाया ये नबी के लिए मुनासिब नहीं थी। हाँ, इस्लामी अगर कोई शायरी करता है उसकी इजाजत है, मैं इससे मना नहीं करता, मैं इसके खिलाफ नहीं, उसकी इजाजत है कोई इस्लामी शायरी करता है, प्यारे नबी के उसमें हम नात गोई करता है या हम्द बयान करता है अल्लाह रब्बुल आलमीन की तारीफ में, तो ये जायज़ है। अल्लाह ने फरमाया कि हमने अपने नबी को शायरी नहीं सिखाई, वमा अल्लमनाहु शिअरा वमा यंबगीला, और ये नबी के मुनासिब भी नहीं थी शायरी, क्योंकि प्यारे नबी शायर नहीं थे, और ये किताब कुरान करीम ये कोई शायरी की किताब नहीं थी। इसलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने किताब जो थी वो शायरी की किताब नहीं थी, और प्यारे नबी शायर नहीं थे। फरमाया हमने अपने नबी को शायरी नहीं सिखाई, और शायरी उनके मुनासिब और उनके लायक भी नहीं थी। इससे पता ये चला कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आलिमुल गैब नहीं थे, क्योंकि शायरी आपको नहीं आती थी, तो एक शायरी का इल्म नहीं था आपको, तो आलिमुल गैब कैसे हो सकते हैं जब शायरी का इल्म नहीं है। आलिमुल गैब किसको कहते हैं, जिसको हर चीज की जानकारी, हर चीज के बारे में इल्म, वही आलिमुल गैब होता है ना। यहां शायरी के इल्म से नफी की जा रही है कि आपको शायरी नहीं आती, हमने आपको सिखाई भी नहीं है। पता ये चला कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आलिमुल गैब नहीं थे। हदीसों के अंदर एक वाकया आता है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शायरी नहीं आती थी। इस ताल्लुक से एक मरतबा हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला और दूसरे लोग भी मौजूद थे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक शेर पढ़ा, अतजअलु नहबी व नहबल उबैदी बैन उअइनता वल अक्रई। ये शेर है जो बिल्कुल सही है कि आपने मेरे और मेरे घोड़े का हिस्सा उअइना और अक्रा के दरमियान में तकसीम कर दिया है, ये उसका तर्जमा है शेर का। प्यारे नबी एक मरतबा सहाबा की मौजूदगी में इसी शेर को दोहराने लगे। शेर कैसे था, अतजअलु नहबी व नहबल उबैदी बैन उअइनता वल अक्रई, ये शेर था। अब अल्लाह के नबी इसको दोहरा रहे हैं, अता जालो नह बी व नह बल उबैदी बैनल अकरई वल उअइनता, था बैनल बैन उअइनता वल अकरई, ये सही था। लेकिन अल्लाह के नबी जब उसको दोहरा रहे हैं तो कह रहे हैं कि बैनल अकरई वल उअइनता, पलट दिया, उअइना को बाद में ले गए, अकरा को पहले ले आए, शेर को पलट दिया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। अबू बकर ने जब यह सुना तो मुस्कुराने लगे। आपने पूछा, अबू बकर मुस्कुरा क्यों रहे हो, कहा अल्लाह के नबी मैं गवाही देता हूं कि आप अल्लाह के रसूल हैं। कहा क्यों, कहा अल्लाह ने फरमाया है कि हमने अपने नबी को शायरी नहीं सिखाई, और शायरी आपके लायक भी नहीं है, आपने जो शेर पढ़ा है आखिर वाला जो मिसरा था ना उसको उल्टा कर दिया है। कहा अच्छा, तो सही कैसे है, तो अबू बकर ने फिर सही करके बताया प्यारे नबी को, यह वाकया आता है, इससे पता चलता है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शायरी नहीं आती थी, और फरमाया कि शायरी आपके मुनासिब भी नहीं। वमा अल्लमनाहु शिअरा वमा यंबगीला, इससे ये मसला भी हल हो गया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आलिमुल गैब नहीं थे। सूरह साफ़ात शुरू हो रही है, 23वें पारे ही के अंदर है, वो भी कई नबियों का जिक्र उसके अंदर किया गया है।
उसमें से दो नबियों के ताल्लुक से दो बातें सिर्फ आपके सामने रखेंगे, और उनसे पहले जहन्नम का जिक्र है, जन्नतियों का भी जिक्र है, जहन्नमियों का भी जिक्र है। जहन्नमियों का यहां पर जन्नतियों और जहन्नमियों का जो जिक्र है, उसमें जो जहन्नमियों का जिक्र है वहां पे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया कि जहन्नम के अंदर एक पेड़ होगा जिसको थूहड़ का दरख्त कहते हैं, शजरतुल ज़क्कूम जिसका लफ्ज नाम आया है। थूहड़ का दरख्त होगा जहन्नम के अंदर, दुनिया में भी है, अभी वो पाया जाता है। उसके बारे में बताते हैं कि इंतहाई कड़वा होता है, बहुत ज्यादा कड़वा होता है वो दुनिया में जो है, तो आखिरत में जो कयाम जहन्नम के अंदर होगा वो कितना ज्यादा कड़वा होगा और कितना खतरनाक होगा आप अंदाजा कर सकते हैं। फरमाया तखरुजु फी असलिल जहीम, वो जहन्नम की जड़ से निकलेगा, तलुहा कान्नहु रूसुश शयातीन, गोया के उसके जो शगुफे हैं उसके जो पत्ते हैं वो शैतान के सरों की तरह होंगे। जब ये बात अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई तो मक्का के लोगों ने एतराज किया, क्या कहने लगे कि आग के अंदर कोई पेड़ नहीं हो सकता। जहन्नम के अंदर क्या है? आग है, और किसी पेड़ को अगर आप आग के हवाले कर दो तो वो बाकी बचेगा? नहीं बचेगा। आप कह रहे हैं जहन्नम के अंदर पेड़ होगा, और जहन्नम के अंदर क्या, दुनिया की भी आग के अंदर अगर किसी पेड़ को रख दिया जाए तो वो पेड़ खत्म हो जाता है, जल के खत्म हो जाता है, फिर जहन्नम में कैसे, जिसकी आग तो आप बताते हैं बहुत ज्यादा गर्म और बहुत ज्यादा तेज उसकी हीट है, कैसे हो सकता है? तो आप उसकी मिसाल यूं समझ लीजिए कि अगर मुसलसल किसी पेड़ को या किसी पौधे को आप लगातार पानी देते रहो तो वो पेड़ खराब हो जाता है। आप उसमें लगातार उसको पानी में रखो, पानी डालते रहो रोजाना, तो वो पेड़ खराब हो जाएगा। भाई उसको धूप भी चाहिए, उसको हवा भी चाहिए, उसको तमाम चीजें चाहिए। आप बराबर उसको पानी, उसकी जड़ों को पानी में भिगा के रखेंगे ना, पेड़ सड़ जाएगा, खराब हो जाएगा, कोई भी पौधा वो खराब हो जाएगा। लेकिन उसके बावजूद भी आपने देखा होगा कि समंदर के अंदर कितने पेड़ हैं, कितने पौधे हैं, है कि नहीं? वो पानी ही में डूबे रहते हैं लेकिन सड़ते नहीं हैं। इसी तरीके से आज के दौर में किसी पेड़ को आग के पास में रख दो तो वो जल जाएगा, लेकिन जहन्नम की आग में रख दो उस तूहड़ के दरख्त को तो वो नहीं जल रहा है। क्यों? इसलिए कि लगातार पानी देने से पौधे खराब हो जाते हैं, लेकिन कुछ पौधे ऐसे हैं जो पानी ही के अंदर पैदा होते हैं और सारी जिंदगी पानी के अंदर रहते हैं और खराब नहीं होते हैं। इसी तरीके से अल्लाह रब्बुल आलमीन जहन्नम के अंदर भी उस दरख्त को बना देगा। मैं बता ही रहा था कि इसमें हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का ताल्लुक से भी कई चीज़ें आई हैं, उसमें जो दिलचस्प चीज़ है वो देखो क्या है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ख्वाब में दिखाया इब्राहीम अलैहिस्सलाम को कि वो अपने बच्चे को ज़बह कर रहे हैं, इस्माईल अलैहिस्सलाम को ज़बह कर रहे हैं। कुरान बयान करता है, फलम्मा बलग माहु साया قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जब ये ख्वाब देखा कि वो अपने बेटे इस्माईल को ज़बह कर रहे हैं, इब्राहिम अलैहिस्सलाम फिलिस्तीन से मुल्क शाम से चलकर मक्का आए, और मक्का आने के बाद अपने बेटे से कहने लगे, ऐ मेरे बेटे मैंने ख्वाब में देखा है कि मैं तुझे ज़बह कर रहा हूँ, फंजुर माज़ा तरा, तो तू बता तेरी क्या राय है। बेटे ने जब ये सुना जवाब दिया, قال يا أبت فعل ما تؤمر, ए अब्बा जान आपको जो भी हुक्म दिया गया है आप उस काम को कर गुजरिए। قال يا أبت فعل ما تؤمر, आपको जो भी हुक्म दिया गया है वो काम आप कर लीजिए, यानी आपको ज़बह करने का हुक्म दिया गया आप ज़बह कर दीजिए। यहां गौर करने की बात है, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपनी बीवी हाजरा को और इस्माईल तो छोटे से थे बिल्कुल, उनको मक्का के अंदर छोड़कर गए थे जो वादी गैर जी जरा है, जहां इंसान तो छोड़ो परिंदे भी उसके ऊपर से निकल के नहीं जाते थे, क्योंकि मालूम था यहां पानी नहीं है, रास्ते में प्यास लगेगी तो परिंदा भी प्यास की वजह से गिर के मर जाएगा, परिंदे जहां से नहीं निकलते वहां इब्राहिम अलैहिस्सलाम छोड़कर चले गए। और तकरीबन 12-13 साल के बाद हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम जब आए तो बेटे से एक मर्तबा कहा, बेटा मैंने ख्वाब में देखा है कि मैं तुम्हें ज़बह कर रहा हूं, तुम्हारी क्या राय है। बेटा फौरन तैयार हो गया। अब जरा गौर कीजिए, जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने वालिद आज़र से अल्लाह रब्बुल आलमीन की तौहीद बयान की
तो बाप ने क्या कहा था, लइल्लम तंतही लअर्जुमन्नक वहजुरनी मलिया, ए इब्राहिम मेरे घर से निकल जा और चला जा यहां से, वरना मैं तुझे पत्थरों से मार मार के खत्म कर दूंगा। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जब यह देखा कि बाप मुझे घर से निकाल रहा है और मारने की धमकी भी दे रहा है, चुपचाप से अपनी बीवी सारा को लिया और वहां से खामोशी से चले गए। बाप से झगड़ा नहीं किया, बाप से लड़ाई नहीं की, मेरा जायदाद में हिस्सा है, मैं क्यों निकलूं, मैं तुम्हारी औलाद हूं, कोई रोक नहीं सकता मुझे विरासत से, मुझे मिलना चाहिए, कुछ नहीं कहा, निकल जा, निकल गए, कुछ नहीं बोले। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने बाप के, अपने माँ बाप के इतने फरमा बरदार थे कि बाप ने कहा कि घर से निकल जा, घर छोड़ दे, तो चुपचाप से चले गए घर छोड़कर। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने माँ बाप की खिदमत का ये सिला इब्राहिम अलैहिस्सलाम को दिया कि जब उनके घर में बेटा इस्माईल पैदा हुआ तो इस्माईल अलैहिस्सलाम से एक मरतबा इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा कि मैं तुझे ज़बह कर रहा हूँ, बता तेरी क्या राय है। बेटा ज़बह होने के लिए तैयार हो गया। इब्राहिम ने अपने वालिद की खिदमत की, फरमा बरदारी की, उन्होंने कहा निकल जा, अपने बाप के कहने से इब्राहिम अलैहिस्सलाम घर छोड़ गए, एक बार कहने से घर छोड़ दिया। इसकी वजह से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फिर उनको जो औलाद दी वो इतनी फरमा बरदार दी कि इब्राहिम ने अपने बाप के कहने से घर छोड़ा था और इस्माईल अपने बाप के कहने से दुनिया छोड़ने पर राजी हो गए। तो आप अपने वालदैन की खिदमत कीजिए, अल्लाह आपकी औलाद को आपकी खिदमत गुजार बना देगा। आप अपने वालदैन की फरमा बरदारी कर, आपकी औलाद आपकी फरमा बरदारी करेगी। बात समझ में आई कि नहीं? अब यहां एक चीज और देखिए, यह तो थी मर्दों के ताल्लुक से, अब जरा औरतों के ताल्लुक से देखें। मान लो कि किसी शौहर ने अपनी जवान बीवी को और अपने छोटे से बच्चे को किसी बेआबो गया मैदान में छोड़ दिया, या कहीं पर भी छोड़ दिया, कहीं भी छोड़ दिया, कोई ख्याल नहीं क्या हो रहा है उसके साथ, कभी देखभाल नहीं की, मेरी बीवी कैसी है कभी देखने नहीं गया, मेरा बच्चा कैसा है कभी देखने के लिए नहीं गया, उसके खर्चे कैसे पूरे हो रहे हैं कभी ख्याल नहीं किया। आप सोचो आज के दौर में अगर कोई शौहर अपनी बीवी और अपने बच्चे के साथ में ऐसा करे तो जब बच्चा उसका बड़ा होगा तो बीवी यानी जो उसकी माँ थी, माँ हुई, वो अपने बच्चे को क्या सिखाएगी, अपने बाप अपने शौहर के ताल्लुक से, उसके वालिद के ताल्लुक से क्या सिखाएगी, तेरा बाप बड़ा जालिम था, जवानी में छोड़ दिया, तेरा भी ख्याल नहीं किया, तू छोटा सा था, तेरा तो ख्याल कर लेते, देख अगर तू बाकी मेरी औलाद है सारी जिंदगी बाप से बात नहीं करेगा तू। यही सब है ना, मैं गलत तो नहीं बोल रहा हूं, हाँ, अपने माशरे में तो यही होता है ना, अगर कभी ऐसा हो जाए अल्लाह ना करे तो यही सब तो सिखाती हैं माएं कि ऐसा कर, बड़ा जालिम था, ये था वो था, बोलिए मत, देखिए मत, सुनिए मत, पूछ रहे, ये सब सिखाती हैं माएं। अब जरा गौर करो हजरत हाजरा पर कैसी अल्लाह वाली होंगी, शोहर छोड़कर चले गए, बरसों नहीं आए, छोटा सा बच्चा है, कोई देखभाल नहीं इब्राहिम अलैहिस्सलाम की तरफ से, मां ने पाला, लेकिन तरबियत कैसी की कि जब 12 साल के बाद इब्राहिम अलैहिस्सलाम लौट कर वापस आए, एक मरतबा कहा कि बेटा मैं तुझे ज़बह कर रहा हूं, अपनी बाप की बात सुन के फौरन तैयार हो गए, आपको जो करना है करिए, हमारे तुम्हारे जमाने की तरह नहीं, अच्छा तुम ही मेरे बाप हो, तुम ही छोड़ के चले गए थे, अच्छा अब आए हो और वो भी ज़बह करने, माँ यही सब तो सिखाती है ना, उस माँ को देखो, उस हाजरा को देखो कि कैसी तरबियत की होगी अपने बच्चे की, और बाप के ताल्लुक से कितनी प्यारी बातें बताई होंगी कि 12 साल के बाद 13 साल के बाद जब अपने बाप से मुलाकात हुई तो ये कुछ भी नहीं कि तुम हो कि कौन हो, कुछ नहीं, अच्छा आपको हुक्म मिला आप कर गुजरिए। यह है तरबियत, यह है दीनी तरबियत, यह है इस्लामी तरबियत जो औरतों को अपने बच्चों की करना चाहिए। तो इस वाकये के अंदर मर्दों के लिए भी सबक है, औरतों के लिए भी सबक है। उसके बाद यूनुस अलैहिस्सलाम का वाकया है, वाकया तो बड़ा लंबा है लेकिन उसमें से एक दो चीज़ें मैं आपको बताता हूँ। यूनुस अलैहिस्सलाम
कुरान बयान करता है وَإِنَّ يُونُسَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ إِذْ أَبَقَ إِلَى الْفُلْكِ الْمَشْحُونِ यूनुस अलैहिस्सलाम मेरे नबी थे, हमारे रसूल थे, लेकिन वो कौम से नाराज होकर मेरी इजाजत के बगैर कौम से चले गए। इज अबका इलल फुल किल मशहून, और दरिया में एक कश्ती के ऊपर सवार होके जाने लगे शहर छोड़कर। यहां गौर करने की बात है, अरबी जबान में यहां अबका का लफ्ज आया है। अरबी जबान में आबिक ऐसे गुलाम को कहते हैं जो अपने मालिक की मर्जी के बगैर भाग के चला गया हो। आबिक का मतलब ऐसा गुलाम जो अपनी मालिक की मर्जी के बगैर चला गया हो, उसको आबिक बोलते हैं अरबी जबान में। अब गौर करने की बात यह है, अल्लाह ने वही लफ्ज यूनुस अलैहिस्सलाम के लिए इस्तेमाल फरमाया, इज अबका इलल फुल्किल मशहून, जब वो भाग गए चले गए, वही लफ्ज अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस्तेमाल फरमाया। क्या पता चला? मालूम यह हुआ कि नबी कितना ही बड़ा मकाम और मर्तबे वाला क्यों ना हो, वो रहता अल्लाह का गुलाम ही है, वो अल्लाह का गुलाम ही होता है। इज अबका इलल फुल्किल मशहून ये लफ्ज बता रहा है, वही लफ्ज अल्लाह ने इस्तेमाल किया जो एक गुलाम के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो नबी कितनी ही बड़ी फजीलत वाला क्यों ना हो, अल्लाह का गुलाम ही होता है, वो अल्लाह का मोहताज ही होता है। इस अबका इलल फुल्किल मशहून ये आयत बता रही है। कुरान बयान करता है, वो पूरा वाक्य आप लोगों को मालूम है कि मछली के पेट में चले गए और फिर वहां ला इलाहा इल्ला अंता सुभानक इन्नी कुंतु मिनज़ ज़ालिमीन ये दुआ पढ़ते रहे। अल्लाह ने फरमाया कि लला बिसफी बतनी ला यौम युबअसून, लौला अन्नहु काना मिनल मुसब्बिहीन लला बिसफी बतनी ला यौम युबअसून। अगर ये वहां जाके ला इलाहा इल्ला अंता सुभानक इन्नी कुंतु मिनज़ ज़ालिमीन नहीं पढ़ते, क़यामत तक मछली के पेट के अंदर रहते हैं। लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इनकी दुआ को सुना और मछली को हुक्म हुआ कि जाओ बाहर निकाल के आओ। मछली साहिल पे आई, किनारे पे आई, बाहर निकाला। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलातु वस्सलाम मछली की पेट की गर्मी की वजह से परेशान है, हाथ पैरों में फलक निकले हुए हैं, जख्म हुए हैं। कुरान कहता है वह अरसल्लाहु इला व अम्बतना अलैहि शजरतम मिन यक्तीन, हमने उनके खाने पीने का इंतजाम ये किया कि हमने वहां कद्दू की बेल उगा दी। कद्दू जानते हैं ना आप लोग, कद्दू की बेल, कद्दू एक सब्जी होती है ना, ठंडी होती है, कद्दू की बेल उगा दी। मैं सोचने लगा ये कद्दू क्यों उगाया, सेब क्यों नहीं उगाया, अनार क्यों नहीं, आम क्यों नहीं, फल क्यों नहीं, और भी सब्जियां हैं वो क्यों नहीं, कद्दू क्यों? मैंने इसके बारे में जब पढ़ा देखा तो मुझे पता ये चला कि कद्दू जो होता, जो सब्जी होती है, वो फोड़े फुंसियों में बहुत काम आती है, जख्मों पर बड़ी काम आती है। और उस कद्दू की बेल की खासियत यह है कि वो कद्दू की बेल जिस इलाके में होती है, जिस जगह पर होती है, वहां पर मक्खियां जरा कम आती हैं, और जब इंसान के जिस्म पर जख्म होते हैं तो मक्खियां ज्यादा आती हैं। तो मक्खियों को उड़ाने के लिए भी तो कुछ चाहिए था ना, तो अल्लाह ने कद्दू की बेल वहां पे उगा दी, और उस जख्म पे लगाने के लिए भी कुछ चाहिए था तो अल्लाह ने कद्दू की बेल उगा दी। वह अम्बतना अलैहि शजरतम मिन यक़तीन, ये कद्दू बड़े फायदे की चीज है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत पसंद था, जब खाने में आता था ना, हमारे सामने खाना आता है गोश्त और कद्दू अगर मिला के बना दिया जाए तो बोटियां तलाश करते हैं किधर है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने आता था ना तो आप कद्दू तलाश करते थे कि कद्दू किधर है, इतना पसंद था आपको। और आप अगर इसको खाते हैं तो आप यकीन जानिए आपकी पेट की तेजाबियत खत्म हो जाएगी, पेट में जो गैस बनती है ना वो गैस बनना बंद हो जाएगी, अगर पेशाब जलन से आता है ना वो चीज़ खत्म हो जाएगी। इसमें बड़े फायदे हैं कद्दू के अंदर, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने वहां उगाया। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस सूरत के अंदर भी, सूरह स्वाद के अंदर कई नबियों का जिक्र फरमाया, उसमें हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम का जिक्र फरमाया और फरमाया वज़कुर अब्दना अय्यूब, जब मेरे बंदे अय्यूब अलैहिस्सलाम ने पुकारा मुझको, ए मेरे परवरदिगार मेरी मदद फरमा, इस तरीके से हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने दुआ की। अल्लाह कहता है कि 12 साल के बाद मैंने उनकी दुआ को सुना, उनकी बीमारी जो थी बड़ी ही जबरदस्त कोई बीमारी थी, कुरान ने जिक्र नहीं किया कि बीमारी कौन सी थी, लेकिन कोई खतरनाक किस्म की बीमारी थी जिसकी वजह से सारे लोग उनका साथ छोड़कर चले गए थे, ऐसी बीमारी थी, सिर्फ उनकी एक बीवी रह गई थी जो उनकी खिदमत के लिए थी। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने 12 साल के बाद दुआ की, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दुआ कबूल फरमाई, हुक्म हुआ उरकुस बिरिजलिक, जमीन पर पैर मारो। जैसे ही उन्होंने जमीन पर पैर मारा, हाजा मुख्तसल बारिदुं व शराब, फौरन वहां से पानी निकलना शुरू हो गया। फरमाया कि इस पानी को पियो और इसी पानी के अंदर नहा लो, तुम्हारी बीमारी खत्म हो जाएगी। सवाल यह है कि वहां तो कद्दू की बेल उगाई गई, यहां पानी निकाला गया, तो कद्दू के फायदे तो हम लोगों को पता चल गए, मुझे तो जो कुछ मालूम थे वो मैंने आपको बताए, बाकी आप डॉक्टरों से पूछिए, साइंस पढ़ने वालों से, मेडिकल वालों से पूछिए क्या फायदा है, हकीमों से पूछिए। अब यहां पानी का मामला है,
वहां उनका इलाज कद्दू के जरिए से हुआ और यहां इनका इलाज अल्लाह ने पानी के जरिए से किया। पता यह चला कि पानी के जरिए से भी इलाज होता है। आज आप डॉक्टरों के पास जाइए, उनको अपनी परेशानी बताइए कि शुगर नॉर्मल नहीं रहती, ब्लड प्रेशर घटता बढ़ता रहता है, सर में दर्द रहता है, आधे सर में दर्द रहता है, कब्ज की शिकायत रहती है, मोटापा है, पेट कम नहीं होता, दुनिया भर की आप उनको बताइए, जानते हो इन सारी बीमारियों का एक इलाज बताते हैं, कौन सा इलाज? सुबह सुबह गर्म पानी पीने लगो। क्या? सुबह सुबह गर्म पानी पीने लगो। ये जितनी परेशानियां तुम बता रहे हो ये सारी परेशानियां खत्म हो जाएंगी। पता ये चला कि पानी के जरिए से भी इलाज होता है और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अय्यूब अलैहिस्सलाम का इलाज पानी के जरिए से किया। तो पानी बड़ी जबरदस्त चीज है, पानी के जरिए से भी इलाज होता है। हाँ, आप लोगों का ये इलाका पूरा साउथ का है, यहां नारियल होता है, नारियल उसके अंदर स्ट्रॉ डाल के पीते हैं ना, क्या निकलता है अंदर से? पानी ही तो निकलता है। लेकिन उसके बारे में जरा हकीमों और डॉक्टरों से पूछो, बताते हैं कि जितनी तेजी से खून बनाता है ना वो, उतनी तेजी से कोई चीज खून नहीं बनाती। इंसान के जिस्म के खून को, ताकत को बढ़ाता है वो नारियल के अंदर से जो पानी निकलता है, जी वो पानी। अरे और आगे बढ़िए, जमजम का नाम तो सुना है ना, अब भी कोई शक है? जमजम के बारे में फरमाया कि खाने वाले के लिए खाना, पीने वाले के लिए पानी और बीमार के लिए शिफा, ये सब किसके बारे में? जमजम के बारे में। तो पता ये चला कि पानी के जरिए से भी इलाज होता है और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने बंदे हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम का इलाज पानी के जरिए से किया। आगे चलते हैं 24वें पारे में। 24वें पारे के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने बंदों से फरमाया, क्या? गुनहगार बंदों से, या इबादियल्लज़ीना असरफू अला अन्फुसिहिम ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह। ए मेरे बंदो, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप कह दीजिए, कुल ए नबी आप कह दीजिए, या इबादियल्लज़ीना असरफू अला अन्फुसिहिम, ए मेरे वो बंदो जिन्होंने अपने नफ्सों पर जुल्म कर लिया, गुनाह किए हैं, ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह, अल्लाह की रहमत से ना उम्मीद ना हो जाओ, इन्नल्लाह यग़फिरुज़्ज़ुनूब जमीया, अल्लाह तुम्हारे तमाम गुनाहों को माफ़ करने वाला है। यहां पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ये बयान फरमा रहा है कि मैं तुम्हारे तमाम गुनाहों को माफ़ कर दूंगा अगर तुम तौबा करोगे, मेरी रहमत से ना उम्मीद मत हो। आयत का मतलब बिल्कुल साफ है, लेकिन कुछ लोगों ने इसका मतलब बिल्कुल उल्टा कर दिया। गौर कीजिए, आयत शुरू हो रही है, कुल ए नबी आप कह दीजिए, या इबादियल्लज़ीना असरफू, ए मेरे बंदो जिन्होंने अपने नफ्सों पर जुल्म किया। क्या समझे? यानी अल्लाह ये कहलवा रहा है अपने नबी से कि ए नबी आप लोगों को बता दीजिए, ए मेरे बंदो यानी ए अल्लाह के बंदो, जिन्होंने अपने नफ्सों पर जुल्म किया अल्लाह की रहमत से ना उम्मीद ना हो। मतलब बिल्कुल साफ था, लेकिन कुछ लोगों ने इसके अंदर ये मतलब निकाला कि कुल ए नबी आप कह दीजिए, ए मेरे बंदो मतलब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बंदो, ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह, अल्लाह की रहमत से ना उम्मीद मत हो। यहां ये मतलब नहीं है, या इबादी जो कहा जा रहा है उसका मतलब ये नहीं कि नबी के बंदो, उसका मतलब है अल्लाह के बंदो, नबी के बंदो नहीं। अल्लाह नबी से कहलवा जरूर रहा है लेकिन बंदे अल्लाह ही के कहे जाएंगे, नबी के नहीं कहे जाएंगे। ये जो मतलब निकालते हैं कि नबी के बंदो, ये गलत है मतलब। क्यों? इसलिए कि आगे अल्लाह ताला ने फरमाया कि ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह, अल्लाह की रहमत से ना उम्मीद मत हो। अगर नबी के बंदो होता तो ये होता कि ला तक़नतू मिन रहमती, नबी ये कहते कि मेरी रहमत से ना उम्मीद मत हो, लेकिन नबी ने भी यही कहा कि अल्लाह की रहमत से ना उम्मीद ना हो। मतलब ये है कि या इबादी का मतलब है कि ए अल्लाह के बंदो, ए मोहम्मद के बंदो नहीं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और इस आयत को आप जब आप देखेंगे तो एक दूसरी आयत देख लीजिए, अल्लाह फरमाता है मा काना लिबशरिन अन युतियहु अल्लाहुल किताबा वल हुक्मा वन नबुव्वा, किसी नबी के लिए ये मुनासिब ही नहीं कि अल्लाह उसको किताब व हिकमत से नवाजे, उसको नबी बनाए, उसको रसूल बनाए, और वो लोगों से क्या कहे, कूनू इबादल्ली, कि मेरे बंदे बन जाओ। किसी नबी के लिए मुनासिब ही नहीं है, ये नबी कह ही नहीं सकता।
कूनू इबादल्ली मिन दूनिल्लाह, अल्लाह के अलावा तुम मेरे बंदे बन जाओ, ये नबी कह ही नहीं सकता। पता ये चला कि आप या इबादी का तर्जमा कर रहे हैं कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बंदो, ये गलत है, नबी ये कह ही नहीं सकते। नबी तो हमेशा ये कहते हैं कूनू रब्बानियीन, तुम अल्लाह के बंदे बन जाओ, ये नबी कहते हैं। तो ये आयत भी बता रही है, यहां अजीब मामला, अजीब चीज बना दी गई है। अपना अकीदा साबित करने के लिए कुरान के तर्जमों को भी बदल दिया गया, जहां यह है कि ए अल्लाह के बंदो, वहां ए मोहम्मद के बंदो कर दिया गया। और फिर उसके बाद किसी का नाम अब्दुल नबी रखा गया, नबी का बंदा रखते हैं कि नहीं रखते? किसी का नाम अब्द मोहम्मद रख दिया गया, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बंदा, जो कि अकीदे के एतबार से बिल्कुल गलत है। प्यारे नबी ने जब यह देखा, हजरत अबू बकर का नाम सुना है ना आपने, इनका असली नाम अब्दुल काबा था, काबे का बंदा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अब्दुल काबा से बदल के अब्दुल्ला रख दिया कि तुम अल्लाह अब्दुल्ला हो, अब्दुल काबा नहीं हो। अबू हुरैरा का नाम आपने सुना है, इनका नाम अब्द शम्स था, सूरज का बंदा, प्यारे नबी ने इनका नाम बदल के अब्दुल रहमान रख दिया कि रहमान का बंदा। तो जो भी बंदे हैं दुनिया के अंदर, वो सब अल्लाह के बंदे हैं, ना तो कोई काबा का बंदा है, ना कोई सूरज का बंदा है, ना कोई मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बंदा है। और प्यारे नबी ने कभी अपनी जिंदगी में नहीं फरमाया कि तुम मेरे बंदे बन जाओ। क्यों? इसलिए कि अल्लाह फरमाता है, वो सारे नबियों ने यही कहा, कूनु इबादल्ली मिन दूनिल्लाह, किसी ने ये नहीं कहा कि मेरे बंदे बन जाओ अल्लाह के अलावा, वलाकिन कूनु रब्बानियीन, अल्लाह के बंदे बन जाओ, ये सारे नबियों ने बताया। और फिर उसके बाद एक आयत और है, इसके अंदर भी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक ऐसी चीज बयान फरमाई। आज अगर अल्लाह रब्बुल आलमीन की तौहीद बयान की जाए तो बहुत सारे लोगों को दिक्कत होने लगती है, परेशानी होने लगती है कि अरे तुम्हारे जलसों में जाओ, तुम्हारी यहाँ तकरीरों में जाओ, अल्लाह की तौहीद, अल्लाह की तौहीद, अल्लाह से मांगो, अल्लाह से मांगो, अल्लाह देता है, अल्लाह सुनता है, अल्लाह ये करता है, अल्लाह वो करता है, तौहीद तौहीद तौहीद, सिर्फ अल्लाह की तौहीद को तुम लोग बयान करते हो। अल्लाह ऐसे लोगों के बारे में बयान फरमाता है कि जब अल्लाह की तौहीद का बयान उनके सामने होता है और उनको बुरा लगता है, ऐसे लोगों के बारे में अल्लाह रब्बुल आलमीन बयान फरमाता है, वइज़ा ज़ुकिरल्लाहु वहदहु इश्मअज़्ज़त क़ुलूबुल्लज़ीना ला यूमिनून बिलआखिरा, उनके दिल कुड़ने लगते हैं जो अल्लाह पर ईमान नहीं रखते, आखिरत के दिन पर ईमान नहीं रखते, तो अल्लाह के जिक्र सुनकर, अल्लाह की बातों को सुनकर उनके दिल कुड़ने लगते हैं, वइज़ा ज़ुकिरल्लज़ीना मिन दूनिही इज़ाहु यस्तबशिरून, और जब अल्लाह के साथ किसी दूसरे का भी जिक्र कर दिया जाता है तो खुश हो जाते हैं। आप देखिए ऐसे लोगों को, आप अल्लाह की तौहीद बयान करें, थोड़ी देर सुनेंगे, उसके बाद में उनको लगेगा कि कुछ काम की बातें नहीं हो रही, चलो निकलते हैं यहां से, या निकल जाएंगे, चिड़ के निकल जाएंगे, यहां इसके अलावा कुछ सुनने को नहीं मिलता। लेकिन अब उसी प्रोग्राम में, उसी जलसे के अंदर, या उन्हीं लोगों के सामने आप पीरों के वाकयात सुनाने लगिए, बाबाओं के वाकयात सुनाने लगिए, बुजुर्गों के वाकयात सुनाने लगिए, उनको आप ऐसे वाकयात सुनाइए कि फला बली ने रूहों का थैला छीन लिया फरिश्ते से, फला बली का धोबी जब कब्र के अंदर गया तो मुनकर नकीर पूछने आए कि बता मन रब्बो का, तो उसने कहा कि मैं गौस पाक का धोबी हूँ, फरिश्ते कहने लगे इससे अब सवाल पूछने की ज़रूरत नहीं कि चलो। इस तरीके से कि एक औरत अपने बच्चे को लेकर आई और कहा कि आपने तो कहा था बेटा होगा, ये तो बेटी हुई है, उन्होंने कहा गौर से देख, देखा तो वो बेटा निकला, ये सब बताओ तो सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, क्या बात है, इसमें खुश होंगे। हाँ, ये सब सुनाते में बीच में आप अल्लाह का नाम एक दो बार ले देंगे तो सुन लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, चलेगा, लेकिन खालिस अल्लाह की तौहीद अगर सुनाओ तो दिल कुड़ने लगते हैं कि यार तो तौहीद की बात हो रही है, क्या सुनूं वही बात। फरमाया वइज़ा ज़ुकिरल्लज़ीना मिन दूनी ज़ाहुम यस्तबशिरून, ऐसे लोग जब जहन्नम के अंदर डाले जाएंगे, अल्लाह का कुरान बयान करता है यही 24वां पारा है, अल्लाह फरमाता है ज़ालिकुम बिअन्नहु इज़ा दुइयल्लाहु वहदहु कफरतुम व इन युशरक बिही तुमिनु, कहेंगे ऐ अल्लाह मुझे इसमें क्यों डाला गया, तो जवाब मिलेगा इसलिए कि जब तुम्हें एक अल्लाह की तरफ बुलाया जाता था तो तुम मना कर दिया करते थे, वहीं शरक भी ही तो मीनू, और जब उसके साथ किसी को शरीक किया जाता था तो तुम खुश हो जाया करते थे, उसकी बात को मान लिया करते थे, इसलिए आज तुम्हें जहन्नम में डाला गया। तो यह बयान किया गया यहां पर। और आगे चल के इसी 24वें पारे में एक आयत है, उसमें एक बयान किया गया कि इन्नल लज़ीना कालू रब्बुनल्लाहु सुम्मस्तकामू, बेशक वो लोग जिन्होंने कहा कि हमारा रब अल्लाह है, कालू रब्बुनल्लाह सुम्मस्तकामू, फिर उसके ऊपर जमे रहे, उसके ऊपर जमे रहे। फरमाया कि ये जो जमना है ना, ये इनको बहुत काम देने वाला है,
बहुत फायदा पहुंचाने वाला है। इन الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا, एक मर्तबा एक सहाबी सुफियान नाम था सहाबी रसूल का, वो आए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, कहने लगे अल्लाह के नबी मैं गांव का रहने वाला हूँ, बार बार आपके पास मैं आ नहीं पाऊंगा और दूर का रहने वाला हूँ और मैं गांव का रहने वाला हूँ, बहुत ज़्यादा मेरी समझ में आएगा नहीं, मैं गाँव का रहने वाला हूँ, दूर का हूँ इसलिए बार बार आ नहीं सकता, मुझे कोई छोटी सी बात बताइए और ऐसी बात बताइए कि ला तसलोना हदिम बादक, आपके बाद किसी से मुझे पूछना भी ना पड़े, मेरी नजात के लिए काफी हो जाए, ऐ अल्लाह के नबी मुझे कोई ऐसी बात बता दीजिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, कुल आमंतु बिल्लाहि सुम्मा इस्तकिम, कह कि मैं अल्लाह पर ईमान लाया और उसी पर जम जा, बस ये दो बातें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई। तो ये जो छोटा सा जुमला बड़ा जामे जुमला है, अल्लाह पर ईमान लाओ और उसके ऊपर जम जाओ, फरमाया इन्नल्लज़ीना क़ालू रब्बुनल्लाहु सुम्मा इस्तक़ामू, बेशक जो लोग जिन्होंने कहा कि हमारा रब अल्लाह है फिर उस पर जमे रहे, ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइका, अल्लाह के फरिश्ते उनके ऊपर आते हैं, अल्लाह के फरिश्ते नाजिल होते हैं और क्या कहते हैं, अल्ला तखाफू वला तहजनू, डरो नहीं गम ना करो, अब शुरू बिल जन्नत अल्लती कुंतुम तुअदून, हम तो तुम्हें जन्नत की खुशखबरी देने के लिए आए हैं जिसका तुमसे वादा किया गया है। तो मालूम यह हुआ कि अल्लाह के जो नेक बंदे होते हैं उनके पास में अल्लाह अपनी जानिब से फरिश्ते नाजिल करता है, और अल्लाह के जो गुनहगार बंदे होते हैं उनके पास, हल उनब्बिउकुम अला मन तनज़्ज़ुलु शयातीन तनज़्ज़लु अला कुल्लि अफ़ाकिन नसीम, क्या मैं तुम्हें बताऊं शैतान किसके पास में आते हैं, तनज़्ज़लु अला कुल्लि अफ़ाकिन नसीम, हर झूठे और गुनहगार के पास में शैतान आते हैं। तो अल्लाह के नेक बंदों के पास फरिश्ते और अल्लाह के गुनहगार बंदों के पास में शैतान आते हैं। और आगे चल के एक और बड़ा प्यारा उसूल बयान किया गया है, वो उसूल भी सुन लीजिए, 24वें पारे के आखिर में बयान फरमाया अल्लाह रब्बुल आलमीन ने, वला तस्तविल हसनतु वला सय्या, नेकी और बुराई बराबर नहीं हो सकती, नेकी और बदी बराबर नहीं हो सकती, वला तस्तविल हसनतु वला सय्या, अब आगे अल्लाह रब्बुल आलमीन बयान फरमा रहा है, इदफा बिल्लती हिया अहसनु, अगर कोई तुम्हारे साथ में कोई बुराई करे तो उसका दिफा तुम अच्छे तरीके से करो, बुराई का बदला भलाई से दो, अगर बुराई का बदला भलाई से दोगे, अल्लाह फरमाता है यह अहसनु फ़ैज़ल्लज़ी बैनका व बैनहु अदावतुन कअन्नहु वलीयुन हमीम, तो जो तुम्हारा जानी दुश्मन होगा वो तुम्हारा जिगरी दोस्त बन जाएगा, यह उसका फायदा है। आप देखिए, आपकी मान लीजिए किसी से बातचीत नहीं होती, नाराजगी है, बरसें गुजर गई, बरसें आप लोग बात नहीं करते, अब दिल में ख्याल आ रहा है कि बात करना चाहिए, जिंदगी बड़ी छोटी सी है, माफी तलाफी हो जाना चाहिए, वरना अल्लाह के यहाँ क्या जवाब देंगे, लेकिन शर्म लग रही, बात नहीं करना, कैसे करें, कैसे करें बात, इतने हालात और इतने ताल्लुकात ख़राब कर लिए हैं कि अब दिल अंदर से बात करने के लिए राज़ी नहीं हो रहा है कि कैसे बात की जाए। आप एक काम कीजिए, सिर्फ एक काम, अगर ऐसा आदमी कभी भी आपको मिले तो सलाम करने लगिए, जब भी मिले एक बनवा, दो मरतबा, तीन मरतबा, जब भी मिले आप सलाम करिए, एक ना एक दिन ऐसा जरूर आएगा कि वो आपके सलाम का जवाब देगा, जरूर आएगा वो आपके सलाम का जवाब देगा, थोड़ा सब्र कीजिए, इंतजार कीजिए, और जब सलाम का जवाब आने लगेगा तो खैरियत भी मालूम होने लगेगी। पहले सलाम तो शुरू कीजिए, पहले बातचीत तो शुरू कीजिए, आप अगर डायरेक्ट नहीं जा पाते हैं उसके पास तो कम से कम इतना काम तो कर सकते हैं ना कि सलाम की ही शुरुआत कर दीजिए। तो वला तस्तविल हसनतु वला सय्या, इदफा बिल्लती अहसन, तो जो तुम्हारा जानी दुश्मन होगा का अन्नहु वलीयुन हमीम, वो तुम्हारा जिगरी दोस्त बन जाएगा, ये बेहतरीन तरीके से बुराई का बदला भलाई से देने का मामला है। और देखो इस आयत के बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक बात और बयान फरमाई कि ए नबी व इम्मा यनज़गन्नका मिनश शैतानी नज़गुन फस्तईज़ बिल्लाह, ए नबी जब शैतान आपके दिल में, या ऐ लोगों जब तुम्हारे दिल में शैतान वसवसा डाले, फस्तईज बिल्ला तो आऊज़ बिल्लाह मिन शैतान रजीम पढ़ लो। सवाल ये है कि भलाई बुराई का बदला भलाई से दो, उसके बाद ये बयान किया गया कि शैतान अगर तुम्हारे दिल में वसवसा डाले तो आऊज़ बिल्लाह मिन शैतान रजीम पढ़ लो, और आपको जानकर हैरत होगी ये कुरान करीम के अंदर तीन मकामात पर सेम यही अल्फाज आए हैं कि भलाई बुराई का बदला भलाई से दो और शैतान जब तुम्हारे दिल में वसवसा डाले तो आऊज़ बिल्लाह मिन शैतान रजीम पढ़ो, तीनों जगह पर इसी तरीके के अल्फाज आए। क्यों? इसलिए कि जब कोई इंसान किसी दूसरे के साथ में बुराई करता है
तो जो सामने वाला इंसान होता है ना, वो भी ये सोचता है कि मैं भी इसके साथ में बुराई करूं, मैं क्यों दबूं इससे, मैं क्यों अपनी हार मानूं, मैं इससे क्या कमजोर हूं, क्या ये मुझसे ज्यादा ताकतवर है, इसका खानदान मुझसे ज्यादा बड़ा है, मैंने हाथ में चूड़ियां पहनी है, मेरे पास में क्या मालो दौलत नहीं, बड़े बड़े लोगों से क्या मेरी जान पहचान नहीं, मैं क्यों दबूं इससे, मैं क्यों सुनूं इसकी। ये बातें कौन डालता है दिल के अंदर? ये बातें शैतान डालता है। जब ऐसा कहीं मौका आता है ना, फटाक से हाजिर हो जाता है, समझ जाता है मेरी जरूरत पड़ रही है, अभी फटाक से वहीं हाजिर हो जाता है और आकर अपने काम में लग जाता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, वो अपने काम में लग गया, तुम अपने काम में लग जाओ। तो अपना काम क्या है? आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, ये पढ़ना है। तो अगर ऐसा कभी भी मौका आ जाए तो आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम पढ़ लिया जाए। अल्लाह ताला हम तमाम लोगों को नेक अमल की तौफीक दे, कुरान और हदीस को समझने की, उस पर चलने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। तकब्बल या रब्बिल आलमीन। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।